अबे यार बाबू भैया तो अभी तक आए नहीं है, लगता है चेक करना पड़ेगा। अरे बाबू भैया तो पकड़े गए हैं, यहाँ पर भी कैमरा है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। भाई साहब इतनी सिक्योरिटी, लगता है बाबू भैया को निकालना पड़ेगा। अब पप्पू लगाएगा दिमाग, या गुब्बारे छोड़ देता हूँ, इससे कैमरे ढक जाएंगे। अरे ये क्या होगा, सारे कैमरे बंद कैसे हो गए? लगता है चेक करना पड़ेगा। अरे ये तो पप्पू है, लगता है जिसको सबक सिखाना पड़ेगा। साले कमीने, आज तो मैं तेरे को छोड़ेगी नहीं। ये ले, अबे धोखा, ये तो नकली है। मेरे को तो लग रहा है वो कहीं आस पास ही है। भाग पप्पू भाग। ओए रुक जा, धोखा देकर भागे साले कमीने।